व्यूअर्स, मैं हूँ आपके होस्ट फातिमा। आज मैं आपको मज़ेदार मटर कीमा की रेसिपी बनाना सिखाऊंगी। सबसे पहले मैंने इसमें 1.5 कप ऑयल डाल दिया था और 1.5 किलो कीमा लिया था। फिर मैंने इसमें ऑयल में डाल के हम इसको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे जब तक इसका कलर नहीं आ जाता। तो मैंने अच्छी तरह से आप इसको ऑयल में फ्राई कर लें जब तक इसका कलर कच्चापन नहीं खत्म हो जाता। फिर उसके लिए मैंने 5-6 अदद प्याज ली थी, टमाटर, हरी मिर्च, तो अदद मैंने हरी मिर्च ली थी। फिर उसके अंदर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला था, वो डाल के मैंने इसको ग्राइंड कर लिया था। फिर कीमे में मैंने अलग से 2 चमचे मैंने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के इसको अच्छी तरह से इसमें फ्राई कर लें। और इसका मसाला अलग से मैंने तैयार कर लिया था। उसमें मैंने प्याज, टमाटर, अदरक और लहसुन इसको मैंने पीस के ग्राइंड करके रख लिया था। और जब अच्छी तरह से इसका ये कीमा भून गया था तो फिर मैंने इसमें ये मसाला डाल दिया। और इसके अंदर मैंने फिर 1 चम्मच मिर्ची, आधा चम्मच हल्दी और 1 चम्मच धनिया और नमक हमने इसमें भूनते हुए में डाल दिया था। आप उसके मुताबिक आप नमक डाल दें और अच्छी तरह से इसको हम भून लेंगे जब तक इसका ऑयल ना आ जाए ऊपर। देखिए इसका तार ऊपर आ गया है। फिर अच्छी तरह से कीमा भुन जाए तो फिर मैंने इसमें आधा किलो मटर ले लिए थे, तो छिलके धो लिए थे और उसके अंदर मैंने डाल दिए। और मटर डाल के भी आप इसको अच्छी तरह से भूनें और फिर इसको आधा कप पानी डाल के इसको कवर करके रख दें ताकि आपके मटर गल जाए। अच्छी तरह से भून लें 5 से 10 मिनट। और ये देखिए ये बन गए हैं और इसका ऑयल भी बाहर आ गया है। और इसका कवर कर रख के मैंने रख दिया था कवर करके और फिर मैंने इसे डिश आउट कर दिया था। और ये देखिए कितने मज़ेदार हमारा कीमा मटर तैयार हो गया है। आप भी इसे घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।